ये रानू चिड़िया एक बहुत ही गरीब चिड़िया थी और वो कौवे के खेत में मजदूरी करती थी। एक दिन वो कौवे के खेत में ज़मीन को नरम कर रही थी कि मिट्टी की खुदाई के दौरान उसे एक हंडिया मिलती है। चिड़िया उस हंडिया को अपने घर ले जाती है। वो हंडिया एक जादुई हंडिया थी और फिर उस दिन से रानू चिड़िया की किस्मत बदल गई। अब देखिए आगे। रानू चिड़िया अपने बच्चों को लेकर होटल पर जाती है और उन्हें वहाँ से हर तरह का खाना लेकर देती है। वो सब बहुत खुश थे। वहीं एक छोटा गरीब पक्षी भी उन्हें देख रहा था। मम्मा, मुझे लगता है वो पक्षी भूखा है, क्यों ना हम उसे भी खाना खिला दें। हाँ गुड़िया बेटी, मैं उसे लेकर आता हूँ। कुकू उस छोटे पक्षी के पास जाता है। छोटे पक्षी, आपका नाम क्या है? मेरा नाम राजू है। राजू, आप मेरे साथ आओ। कुकू राजू को अपने साथ ले जाता है और अपने पास बिठाकर खाना खिलाता है। वो छोटा पक्षी खाना खाने के बाद थोड़ा खाना अपने पंख में पकड़ लेता है। क्या मैं ये ले लूं? मेरी मम्मा भूखी है, वो बीमार है। राजू बेटा, ये लो, कुछ पैसे भी ले जाओ और अपनी मम्मा की दवा ले लेना। वो छोटा पक्षी खुश होकर वहाँ से चला जाता है। रानू चिड़िया भी अपने बच्चों के साथ अपने घर वापस आ जाती है। मम्मा, क्यों ना हम जादुई हंडिया से और पैसे निकालें, इतने पैसे कि कभी ख़त्म ही ना हो। नहीं कुकू बेटा, इस हंडिया का इस्तेमाल हम सिर्फ तब ही करेंगे जब हमें कोई ख़ास मजबूरी होगी। अगर हम इस हंडिया का इस्तेमाल करते रहे तो हम आलसी हो जाएंगे। जी मम्मा। रानू चिड़िया बहुत ही साफ दिल और मेहनती चिड़िया थी। रानू चिड़िया कुछ पैसों से अपनी एक दुकान बना लेती है। वो बहुत मेहनत करती है और अपना एक खूबसूरत घर भी बना लेती है। रानू चिड़िया अपने बच्चों को हमेशा मेहनत करना सिखाती है। रानू बहन, मेरी बेटी की शादी है और शादी के लिए जहेज़ बनाना है। क्या आप मुझे 10,000 रुपये दे सकती हैं? बहन, आप परेशान ना हो, मीना आपकी बेटी है, वो मेरी भी बेटी है। रानू चिड़िया मीना की मम्मा को 1 लाख रुपए दे देती है। रानू बहन, आपने तो मेरी सारी परेशानी ही दूर कर दी। खुश रहें, आप हमेशा आबाद रहें। आप बहुत अच्छी हैं। मैं आपका ये एहसान सारी उम्र नहीं भूलूंगी। मीना की मम्मा को खुश देखकर रानू चिड़िया खुश हो जाती है। मम्मा, मीना की मम्मा ने तो आपसे सिर्फ 10,000 मांगा था और आपने 1 लाख क्यों दिया? गुड़िया बेटी, उसने अपनी हैसियत के मुताबिक मांगा और मैंने अपनी हैसियत के मुताबिक दे दिया। मम्मा, मैं भी बड़ी होकर आपकी तरह सबकी मदद करूंगी। पारो बहन, ये इतनी बड़ी रकम ये आपने कहाँ से ले ली? ये मुझे रानू चिड़िया ने दी है, वो बहुत अच्छी है। इतना कहकर पारो चिड़िया वहाँ से चली जाती है। ये रानू चिड़िया तो कुछ ज्यादा ही अमीर हो गई है। कुछ तो ऐसा है जो मेरी नजर से ओझल है। कुछ तो है। कालू कौवा अपने घर जाता है और गोरी कौवी को सारी बात बताता है। ऐसा क्या हो सकता है कालू जी? रानू चिड़िया आखिरी बार तो तभी काम पर आई थी जब उसे हमारे खेत से एक हंडिया मिली थी। उसके बाद उसने काम ही छोड़ दिया। मतलब उस हंडिया में ही कोई खास बात थी? मतलब जादुई हंडिया? हाँ, जादुई हंडिया। मेरे परदादा मुझे बताया करते थे कि उनके पास जादुई हंडिया हुआ करती थी, मगर वो उस हंडिया की वजह से आलसी हो गए, इसलिए उनके बाबा ने वो हंडिया कहीं छुपा दी। वो हंडिया हमारी है और वो हम लेकर ही रहेंगे उस चिड़िया से। कालू जी, आपने ये सब मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अगर मुझे पहले पता होता तो मैं वो हंडिया उस चिड़िया को कभी भी ले जाने ना देती। मुझे तो लगता था वो मुझे बस कहानी सुनाते हैं। मुझे क्या पता था कि ये सब सच होगा। कालू जी, आप जाएं और हंडिया लेकर आएं। मैं सारी चीजें बेचकर पैसे इकट्ठे करती हूँ और सारी ज्वेलरी भी इकट्ठी करके रखती हूँ। सब कुछ दुगना कर लेंगे और फिर हम इस जंगल के सबसे अमीर पक्षी बन जाएंगे। हाँ हाँ, सारे जंगल वालों से अमीर ही नहीं, हम तो जंगल भी खरीद सकते हैं।
कालू कौवा जाता है और रानू चिड़िया के दरवाजे पर दस्तक देता है। जी कालू भाई। कालू मालिक से कालू भाई, क्या बात है? मैं सब जान गया हूँ। मेरी जादुई हंडिया मुझे वापस दो, वरना मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा। कालू भाई, वो जादुई हंडिया आपकी अमानत है। मैं अभी वो हंडिया आपको ला कर देती हूँ। रानू चिड़िया वो जादुई हंडिया कालू कौवे को दे देती है। कालू कौवा वो जादुई हंडिया लेकर वहाँ से चला जाता है। मम्मा, आपने वो हंडिया कालू अंकल को क्यों दे दी? गुड़िया बेटी, असल कामयाबी मेहनत से हासिल होती है। ऐसे आसानी से मिल जाने वाली चीज़ जितनी आसानी से आती है उतनी ही जल्दी चली भी जाती है। जी मम्मा। रानू चिड़िया का परिवार अब खुशहाल हो गया था। उनके पास किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी। दूसरी तरफ कालू कौवे और गोरी कौवी ने अपने सारे पैसों और गहनों को बढ़ा लिया था। कालू जी, इतना सब कुछ मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा। ना जाने क्या है इस हंडिया में। मैं अंदर से देखती हूँ इसे। गोरी कौवी हंडिया के अंदर देखने लगती है तो वो हंडिया के अंदर गिर जाती है। कालू जी, निकालो मुझे यहाँ से। कुछ देर बाद एक गोरी की बजाय 10-10 गोरी बाहर आ जाती हैं। ये क्या हो गया कालू जी? मैं असली हूँ, मैं आपकी पत्नी हूँ। कालू जी, मैं असली हूँ, मैं आपकी पत्नी हूँ। ये सब मेरी नकल कर रही हैं। मैं आपकी पत्नी हूँ, इन्हें बाहर निकालें। ये सब मेरी नकल कर रही हैं। मैं आपकी पत्नी हूँ, इन्हें बाहर निकालें। अरे ये क्या हो गया? अब मैं क्या करूं? मैं ये हंडिया उठाकर ही यहाँ से भाग जाता हूँ। एक गोरी मुझसे बर्दाश्त नहीं होती थी और अब 10-10। कालू कौवा हंडिया उठाने लगता है तो गोरी कौवी जल्दी से हंडिया उठाती है। वो सब हंडिया को पकड़ लेती हैं। ये हंडिया मेरी है, ये हंडिया मेरी है, ये हंडिया मेरी है। वो सब हंडिया को इधर उधर खींचती हैं और हंडिया टूट जाती है। हंडिया के टूटते ही नकली गोरी कौवियाँ गायब हो जाती हैं और साथ ही साथ उनका सब मालो दौलत भी गायब हो जाता है। कालू जी, ये क्या हो गया? हमारा असल मालो दौलत सब खत्म हो गया। हम बर्बाद हो गए। गोरी कौवी और कालू कौवा सर पकड़कर रोने लगते हैं। कुछ दिनों बाद कौवों के घर में भोजन तक खत्म हो जाता है और गोरी कौवी रानू चिड़िया के घर काम करने लगती है। गोरी बहन, ये लें, ये कुछ ताज़ा खाना है, ये आप ले जाएं। रानो, मैंने तो हमेशा तुम्हारे साथ बुरा व्यवहार किया और तुम कितनी अच्छी हो। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। गोरी बहन, हमें कभी भी किसी को खुद से कमतर नहीं समझना चाहिए। ये सब ऊपर वाले के काम है। जिसको जहाँ चाहे वहाँ रखे। ये सब ऊपर वाले के रंग हैं। फिर गोरी कौवी खाना लेकर वहाँ से चली जाती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।